कैसे हैं आप सब। आज का व्लॉग करते हैं स्टार्ट। तो गाइस, कल वाली वीडियो में हमने बताया था कि हम करेंगे सफाई और हम चलते हैं छत पर। अभी आपको बताता हूँ कि हमने क्या सफाई की है। पहले तो गाइस ये जो घास पड़ा हुआ है इसको हम साफ कर देते हैं, क्योंकि यार ये बहुत बुरा लग रहा है, क्योंकि वहाँ पर चिड़ियों ने घोंसला बनाया हुआ है। ये उसका ही घास है। तो गाइस ये ना नीचे गिर जाता है, तो हम उठाकर ना इसको जमा कर रहे हैं। ये देखो गाइस, यहाँ पर हमने ना इसको रख दिया है। और गाइस हमें फ़िश नहीं मिल रही, क्योंकि फ़िश वाला अंकल नहीं आ रहा। तो हम जाएंगे, छुट्टियाँ जब हमें हो जाएंगी तब हम जाएंगे और फ़िश पकड़ के लेके आएंगे। और गाइस यहाँ पे हमने फाउंटेन भी बना लिया है। और गाइस ये आप देख सकते हैं, ये वाला जो घर है ये हमने वहाँ से उठाकर यहाँ पे रख दिया है। वहाँ से उठाया था और यहाँ पे रखा है। बहुत मुश्किल वाला ये काम था। और गाइस हमारे पास ना ये वाला 3 बांस हैं और वो वाले 6 छोटे छोटे लोहे के पीस हैं। और गाइस फिर हमने बनाना है फार्म हाउस, जो कि गोट फार्म होगा। मतलब इतना बड़ा भी नहीं हमने फार्म हाउस बनाना, मतलब छोटा सा बनाएंगे और आपको एंटरटेन करेंगे। और गाइस हमने थोड़ी सी सफाई भी की थी कल वाले व्लॉग में, आप देख सकते हैं। ये जॉइंटें मैंने साफ़ की हैं और ये वाले भी अभी करने वाली हैं। ये भी हम कर देते हैं। एक गाइस आपको बात बताऊं, जो हमारा नक्शा होगा ना, यहाँ पर एक बड़ा पिलर बनेगा यहाँ तक, और एक ये वाला भी पिलर ऊंचा करके बनेगा, और यहाँ पर भी एक ऊंचा करके पिलर बनेगा। और गाइस आपको एक बात बताऊं, जो छोटे जानवर होंगे ना, मतलब बकरी के जो बच्चे होंगे, उनको ये वाली आप दीवार देख सकते हैं, यहाँ पर हम उनको छोड़ेंगे और यहाँ पर एक दीवार कर देंगे। तो हम बड़ी बकरियों को यहाँ पर रखेंगे। और गाइस बहुत अच्छा हमारा फार्म हाउस बनेगा। अभी चलते हैं गाइस हम नीचे जाकर आपको फार्म हाउस जो है हमारे घर के सामने ही फार्म हाउस है, हम ना वहाँ पर फार्म हाउस पर जाते हैं और आपको कुर्बानी के जानवर भी दिखाते हैं। भाई अभी मैं जा रहा हूँ, आ जाओ फार्म हाउस पर चलें, फार्म हाउस पर चलें। आ जाओ स्क्लैन, तुम आ जाओ। नहीं जाना, चलो ना आ जाओ। गाइस मैं अकेला जा रहा हूँ। गाइस वो वाला फार्म है अभी मैं। और गाइस हमारे ना यहाँ पर ना छोटी सी ना मंडी लगती है बकरों की। आप कमेंट करें तो मैं वो भी उसको भी दिखाऊंगा। तो हम चलते हैं फार्म हाउस पर, जो हमारे घर का थोड़ा सा करीब ही है। और अभी हम चलते हैं, जल्दी जल्दी जाते हैं गाइस। वहाँ पर है फार्म हाउस। गाइस मैं फार्म हाउस के करीब आ गया हूँ और मिलते हैं फार्म हाउस के बाहर। तो गाइस मैं ना फार्म हाउस के बाहर पहुँच गया हूँ। देखें लोगों ना थोड़ा सा ना फार्म हाउस अपना तोड़ दिया है, क्योंकि इनका ना फार्म हाउस थोड़ा सा ना बड़ा था, इन लोगों ने छोटा कर दिया है। और गाइस मैं ना यहाँ पर देखें गाइस कितने ज़्यादा जानवर हैं, देख सकते हैं गाइस आप। इनके पास कलरफुल चिक्स भी हैं। उनके पास तो कलरफुल चिक्स भी हैं। ये देखें छोटे छोटे गाय के बच्चे भी हैं, देखें गाइस कलरफुल चिक्स भी हैं। तो गाइस वो ना अंकल ना सो रहे हैं, जब वो उठेंगे ना तब मैं आपको ना यहाँ से कलरफुल चिक्स लेके जाऊँगा। और गाइस अभी चलते हैं घर पर, क्योंकि वो अंकल नहीं उठे हुए। और ना अब ना मैं जाने वाला हूँ मंडी में। तो गाइस आपको ना मंडी में जाकर ना मिलेंगे। गाइस मैं जा रहा हूँ अपने घर। तो गाइस मैं अभी घर के बाहर आ गया हूँ। और गाइस आज का व्लॉग यहाँ पर ही एंड करते हैं। गाइस जो मैं आपको बता रहा था, हम मंडी में जाएंगे। और गाइस वो हम जाएंगे थोड़ी देर बाद में, क्योंकि कल से हमारे पेपर शुरू हो जाएंगे। हम ना 4 दिन बाद और मेरा व्लॉग आएगा। तो ना हम ना 4 दिन बाद जब छुट्टियाँ हो जाएंगी ना, तब हम जाएंगे मंडी। तो शायद हम आज ही जाएँ मंडी। तो आज का मतलब व्लॉग करते हैं स्टॉप।